मैं दरिया हूँ, मैं हुनर जानता हूँ, मैं जिस ओर से चलूंगा उस ओर से रास्ता बना लूंगा। तो यही तो है, इस उम्र में यही तो है कि आप जिस चीज़ को चाहोगे तो वो चीज़ पा सकते हो, बशर्ते आपका मेहनत जरूरी है। तो आप मेहनत करिएगा, उस चीज़ को आपको जरूर मिलेगा। भले जेब में गांधी हो या ना हो, लेकिन दिल में आंधी होनी चाहिए। जो ठाने हैं वो करके दिखाएंगे। तो आप जो चाहेंगे वो कर सकते हैं, बशर्ते आपका दिल में खाली आंधी होनी चाहिए। कि जिंदगी में ठोकर लगना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि ताश में जोकर और जिंदगी में ठोकर बहुत ऊपर तक ले जाता है। तो आप ठोकर लगने से घबराइए नहीं, क्योंकि ठोकर लगना ही आपको ऊपर तक ले जा सकता है। तो बशर्ते उससे आप भयभीत मत होना, क्योंकि मेहनत करना आप मत छोड़ना। मेहनत करना आप छोड़ना मत, आपको कोई नहीं हरा सकता।